हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? तो जी अभी हम आए हैं शिमला। और अभी तो रिटर्न जा रहे हैं, सॉरी। तो क्या है, हमने पहले भी शिमला जो गाड़ी खाली किया था वो तो अंदर है, सिटी के अंदर खाली गाड़ी खाली हुआ था अपना। तो वहाँ का भी हमने वीडियो बना के रखा है। अब भाई सुबह क्या है, गाड़ी का काटा होना था तो रात को गाड़ी लेट नाइट खाली हुआ था। करीबन 2-2:30 बजे खाली हुआ था। काटा वाला घर चला गया था, इसलिए गाड़ी का काटा अभी सुबह हुआ है। और अभी जाएंगे हम लुधियाना, पंजाब, गाड़ी लोड करने के लिए। लुधियाना से चेन्नई का लोड है। तो प्लीज़ यार, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। क्या है, अभी जब भी वीडियो डालें तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और वीडियो आपके पास सबसे पहले आ जाए, और वीडियो को आप अच्छे से एंजॉय कर सके। ये देखो जी। तो अभी हम क्या है, शिमला से करीबन 30 से 40 किलोमीटर आगे आ गए हैं।
अलग कलर का है ना, कुछ अलग ही नज़ारा देता है, अलग ही व्यू आ रहा है उसका। ये है जी हिमाचल रोडवेज बसें भी यहाँ पे छोटी छोटी बसें हैं। और यहाँ पे आपको देखने को ज़्यादा गाड़ियाँ, बड़ी गाड़ियाँ नहीं मिलेगी, जैसे फॉर्चूनर होगी, स्कॉर्पियो होगी, ये गाड़ियाँ नहीं मिलेगी। आपको सिर्फ गाड़ियाँ ऑल्टो, वैगनार, ये गाड़ियाँ मिलेगी, छोटी गाड़ियाँ, क्योंकि इधर पार्किंग के लिए जगह नहीं है ना, पार्किंग का बहुत प्रॉब्लम है, तो इसलिए गाड़ियाँ छोटी रखते हैं। और गाड़ियाँ यहाँ पे भी सारा दिन इधर उधर चलती है, तो पेट्रोल की गाड़ी सक्सेस होती है यहाँ पे, ज़्यादा डीजल की गाड़ी सक्सेस नहीं होती है। तो ठीक है फ्रेंड्स, ऑल द बेस्ट, मिलते हैं आपको लुधियाना जाके। और ये आ गई जी सामने से हरियाणा रोडवेज, हरियाणा रोडवेज भी आ रही है यहाँ पे, ये देखो जी, ये आ गई हरियाणा रोडवेज। तो ठीक है फ्रेंड्स, ऑल द बेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और कमेंट करके बताओ वीडियो आपको कैसा लगा।